थी। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नन्ही सी आंखें मुड़ी हुई उंगलियां थी। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नंगे से शरीर में नया कपड़ा पहनाता था। ईद वीद की समझ न थी फिर भी मेरे साथ मनाता था। घर में खाने के वांदे थे पर एफडी में पैसा जोड़ रहा था। और उसके खुद के सपने अधूरे थे पर मेरे लिए भूल रहा था। ये बात तब की थी जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। वक्त कटा, साल बढ़ा, पर तब भी सब अनजान था। मैं फिर भी उसकी जान था। बिस्तर को गीला करना हो या फिर रातों को रोना, एक बाप ही था जिससे छीना मैंने उसका सोना था। सुबह फजर तक गोदों में खिलाता, झूलों में हिलाता, फिर दिन में कमाता, शाम में चला आता। कभी खुद से परेशान, कभी दुनिया का सताया था। एक बाप ही था जिसने मुझे रोते हुए हंसाया था। अल्फाजों से तो गूंगा था मैं, पर वो मेरे इशारे समझ रहा था। मैं खुद इस बात से हैरान हूँ आज कल वो मुझे किस तरह पढ़ रहा था। पापा तो छोड़ो यार, अभी पा भी निकला न था, पर वो मेरी हर फरमाइशों को पूरा कर रहा था। मैं भी उसके लाड प्यार में अब ढलने लगा था। घर से वो निकल ना जाए उसके कदमों पे नजरें रखने लगा था। और और मुद्दे तो हजार थे बाजार में उसके पास, पर कब ढल जाएगा सूरज उसको इसका इंतजार था। मैं भी दरवाजे की चौखट को ताकता रहता था। जब दिखती थी उसकी शक्ल तो औकड़ से झांकता रहता था। देख के उसकी शक्ल मैं दूर से चिल्लाता था। जो भी इशारे मुझे आते उससे उसे अपने पास बुलाता था। वो भी सब चीज छोड़ छाड़ के मुझे सीने से लगाता था। कभी करतब दिखाता था, कभी हवा में उछालता था। और मेरी एक मुस्कान के लिए कभी हाथी कभी घोड़ा बन जाता था। और सो सकूं सुकून के साथ, इसीलिए पूरी रात एक करवट में गुजरता था। इसीलिए पूरी रात एक करवट में गुजारता था। पर वो बचपन शायद अब सो चुका था। मैं जवानी की दहलीज पे कदम रखने लगा था। उसकी कुर्बानियों को उसका फर्ज समझने लगा था। मैं जवानी की दहलीज पे कदम रखने लगा था। उसकी कुर्बानियों को उसका फर्ज समझने लगा था। फिर चाहे वो खुद बिना पंखे के सोना और मुझे हवा में सुलाना, या खुद दिवाली का पुराना कपड़ा पहनना और मुझे नया पहनाना, या खुद तपते हुए सिर पे वो रखी ठंडी पट्टियां हो, या फिर मेरी हर जिद के आगे झुक जाना। वो बचपन था, वो गुजर गया। वो रिश्ता था, वो सिकुड़ गया। और मैं वो कुर्बानी के बोझ को उठा नहीं पाया। इसी वजह से वो शहर में कहीं दूर छोड़ा गया। नया शहर था, नए शहर की हवा मुझ पे चढ़ने लगी थी। अपने बाप की हर नसीहत मुझे एक बचपना लगने लगी थी। काम जो मिल गया था, पैसा जो आने लगा था, क्या जरूरत है बाप को, अब ये सोच मुझ में पलने लगी थी। और उधर मेरा बाप बेचैन था मेरी याद में। कुछ दिन तो घर आजा बेटा, यही था उसकी फरियाद में। और मैं उससे हिसाब मांगने लगा था जो दुनिया का कर्जदार बन चुका था। क्या जरूरत है पापा तुम्हें इतने पैसों की, अब ये सवाल करने लगा था। घड़ी का काटा फिर एक बार पलट चुका था। कल तक मैं किसी का बेटा था, किसी का बाप बन चुका था। हसरतों का स्वेटर मैं भी बुनने लगा था। कल क्या करेगा मेरा बेटा, अब यही सोचने लगा था। ना कोई अपना था, सिर्फ जो था वही एक सपना था। और अब एक जज्बात मुझ में उमड़ने लगा था, जिस जज्बात से मैं आज तक हैरान था कि कल क्या बीती होगी मेरे बाप पे। अब ये बात मैं सोचने लगा था। बेलोस मोहब्बत की मूरत होता है बाप, जो लफ्जों में ना बुना जाए, जो कलमों से ना लिखा जाए, वो होता है बाप। खुद रोते हुए भी तुम्हें हंसा दे और खुद को माजूर बना के तुम्हें खड़ा कर दे, वो होता है बाप। और एक मैसेज आप सबके लिए कि एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा, एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मसरूफ तुम थे, उम्र दराज वो होगा। एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मसरूफ तुम थे, उम्र दराज वो होगा। जिसकी उंगली का सहारा पकड़ के चला करते थे, आज वही छड़ी का तलबदार होगा। और जिसके सदके में जी रहे हो आज, कल वो ना रहे तो क्या होगा। पर ठहरो, अभी वक्त कुछ खास बचा है तुम्हारे पास। तब तक जब तक बाप का साया तुम्हारे साथ होगा और जन्नत के तलबदार हो तो सीने से लगा लेना, क्योंकि कल वही जन्नत का सरदार होगा। और सब गिले शिकवे मिटा के चिपक जाना उससे, क्योंकि आज तो बाप है, कल वो तुम्हारे साथ ना होगा। और इस नज्म का मैं कोई नाम रख नहीं पाया, क्योंकि मैं बाप को एक लफ्ज में बता नहीं पाया। थैंक यू।